أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فمن خاف من موس جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا كُتِبَ عَلَيْكُمُ الصِّيَامُ كَمَا كُتِبَ عَلَى الَّذِينَ قَبْلِكُمْ لعلكم تتقون أياما معدودة فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم فمن كان مريضا أو على سفر فعدة من
ولا يريد بكم اليسر ولا بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا وأعد لهم عذابا مهينا وإذا قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون صدق الله العظيم سبحان الله جزاك الله جزاك الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى محمد شروع اللہ تعالیٰ جن آلے سا آئیں بے شک درود و سلام محمد و آل محمد تے آئیں خصوصا درود و سلام ان امام تے جکو امام المتقین آہے ان امام تے جکو امام المبین آہے ان امام تے جکو نماز حالت میں جنتے گزرے لیں شب ضربت جی تمہاں سبنی خبر گزرے لیں شب ضربت ہوئی آئیں مولا امام علی علیہ السلام تے وار تھیو ہوئیو آئیں جے میں ہو زخمی تھیا ہوا انہ امام تے خصوصاً سلام آبان جی پانجی ہوسٹ اکرا پر بیس طرفہ السلام علیکم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم آئی ہوپ تو تاں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں دو پانجن گھروارن سا پانجے پیارن سا پانجے اسپیشلی اوڑے پاڑیارن سا سو جتے ہو جو خوش ہو جو آباد ہو جو راجہ میمن دے طرفا سبنی کے دل جی گہرائیں سا اج ویہ رمضان آئیں ویہ رمضان جی افطار جی نشریات میں بھلی کار تو چاہما آئیں ڈیہ توڑے پردہ میں جے جے ہن وقت اساں کے ہن نشریات میں دسن پیا جے جے ہن مجلس میں جے جے ہن محفل میں اساں گد شامل ہیں انہن کے دل جی گہرائیں سا بھلی کار تو چاہیں اج اساں جو ہی جے کا نشریات ہے افطار جی نشریات ہے اج تے اسپیشلی تے ایک تے کل اسا گال کل کئی سی نشریات جی تے شب ضربت ہوئی اج رات جے کا ہے 21 جی رات ہے تے سبحانے تائیں اسیں جے کا یہ نشریات ہندی تے خاص ٹرانسمیشن ہندی ہی نشریات مولا علی علیہ السلام دے نام ہندی انہن جو ذکر ہوندو ان سا گد گد اج ہی بیو اشرو ہے مغفرت جو اشرو ہے ان جی بھی پانچ پجانی ہے سبحانے کا وی ٹھوں اشرو جو بخشش جو اشرو ہے ان جو آغاز تو پان ان نشریات کے کنٹینیو وداسی تاکہ بدائی دو ہاں نشریات کے اواں تھی پہنچائیں میں اصل سے سہکار کیا ہے ڈالڈا کوکنگ آئل بیک پارلر ان سا گد گد میزان بیوریجز برانڈس جے ڈرنکس ہیں ادھن ان سا گد گد ناک آؤٹ چپس ہے جے بھی اصل جے اسپانسرز ہیں ان کے تعاون سے اواں یہ نشریات ڈسی رہا ہو امید تو کریں تو تمہاں بھی اج اسان جی ہن نشریات میں حصہ وٹھندا لائیو کالز دے ذریعے شامل تھیندا ان سا گد گد کوشش کندا تا کو نوہ ہو جے کو قنات ہو جے کا حمد ہو جے کچھ بھی کو بیان ہو جے تا اج ضرور کندا جی کرا یہ بالکل سو ناظرین اواں کے اساں گڈی رہنو ان سموری ٹرانسمیشن میں انشاءاللہ مولا علی جی فضائل ان سان گرو گد سند شہادت جا جے کے واقعہ پیش آیا ان سمورن گالن تے گال بول کندا سی اساں گڈ رہ جو چھکانے تے وقت ہوا ایک ننڈڑی بریک جو بلکہ چوندی اواں کے مہمان رمضان کی ٹرانسمیشن میں ایک بھیرو بیہر جی ایام اعزاز جا ڈی پہ ہلن اج جو ڈی گزرل ڈی سبھانے جو ڈی مولا علی جی شہادت جا ڈی جن کے اِسی ایام اعزاز چند آئیں اصانی پوری کوشش ہے تو ان ڈی
असा इन टिन दिन में मौला अली जो जिक्र क्यों जी अस इन गाल जो जिक्र पे भी कर चुका हूं तो मौला अली जो वो जिक्र है जो इबादत कंसिडर किया वो या रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस आ तो मौला अली के ऐसा भी इबादत आ उन्हें जिक्र करण भी इबादत आन इमाम जो असं जिक्र क्यों पाया अल्लाह ताला जो इरादो आ उन इमाम जो असं जिक्र क्यों पाया जो जौजाए बतूल यानी बीबी फातिमत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा आहिन असी उन इमाम जो जिक्र क्यों पाया जो इमाम हसन अलैह सलाम इमाम हुसैन अलैह सलाम जा बाबा आहिन सो जी तो सुभाने जो ढी एक्वी रमज़ान जो ढी है जैसे मौला शहीद थी वा मौला ज मौला की सखावत की गाल कज उन्हें करामत की गाल कज उन्हें इल्म की गाल कज जिनके लिए रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन फरमाया तो मौला अली इल्म में जी तो मौला अली रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन फरमाया तो मां इल्म जो दरवाजो आया दिहाड़ा नसीब थे रमजान मुबारक दिहाड़ा नसीब थे चवंदा एक्वीह भी रात थी सके थी रात जै रात कुरान शरीफ लाथो पंजवीह की रात थी सके थी जै रात कुरान शरीफ लाथो सत्तावीह की रात थी सके थी गाल क्या पे शबे कदर की तो शबे कदर इन रात रात है जेका थी सके थी बिल्कुल ये सब रोज़ा पांजी जगह ते पांजी अहमियत रखन था बिल्कुल अज का वी जी माँ जी सब असंजे घरवारा भी चवंदा आहिनि असां बाबा ही वड़ा रोज़ा आहिनि हिननि जी अहमियत तमाम घणी आहे सो पाण खे कोशिश करणु खपे पाण खे कोशिश करणु खपे त हिननि रोज़नि में जेतिरो थी सघे असां अलाह तबारक व ताला जी इबादत कयूं जेतिरो थी सघे असां क़ुरान पाक जी तिलावत कयूं जेतिरो थी सघे असां हुकूकुल इबाद जो ख़्यालु रखूं असां उन्हनि माण्हुनि जो ख़्यालु रखूं जेके माण्हू हिन वक़्तु हिन कंडीशन में जीअं किरोना जी वबा हले पई पूरी दुनिया लॉकडाउन में बंदि आहे काफ़ी माण्हू अहिड़ा आहिनि जेके रोज़ु कमाईंदा आहिनि रोज़ु उन्हनि जे घर में रधिणे में उन्हनि जो जेको कुनो आहे उहो चढ़ंदो आहे सो असांखे कोशिशि करणु खपे उन्हनि माण्हुनि जो ख़्यालु रखणु खपे कोशिशि करणु खपे उन्हनि ॿारनि जो ख़्यालु रखणु खपे जेके ॿार यतीम आहिनि छो त असांखे उन्हनि माण्हुनि जी पैरवी करणी आहे मौला अली अलाम जी पैरवी करणी आहे असांखे पंहिंजे नबी पाक नबी करीम सलाहु अली वसलम जी पैरवी करणी आहे मौला अली अलाम फरमायो यतीमन के तां खां जेकॾहिं केरु पुछे त तव्हां यतीम आहियो या तव्हां केरु केरु चयो यतीम आहियो त तव्हां मूंखे चइजो त न असां यतीम न आहियूं असांजो बाबा जेको आहे अबू अबी तालिब आहे अली अबू अबी अली तालिब आहे त बिल्कुलु तव्हां ईअं चइजो बिल्कुलु असांखे उन्हनि ॿारनि जो ख़्यालु रखिणो आहे बिल्कुलु राजा तव्हां जीअं त यतीमनि जी ॻाल्हि कई आहे तव्हां मां गुज़िरियल वसियतूं पढ़ां पई इमाम अली अलाम जॾहिं उन्हनि खे तबीब तरफ़ां ॿुधायो वियो त मौला हाणे तव्हां वसियतूं करे छॾियो छाकाणि तव्हांजो जेको ज़ख़्म आहे उहो इलाही गहरो आहे ऐं जॾहिं इमाम हसन अलाम ऐं ॿिया जेके घर जा भाती हुआ उन्हनि खे घुरायो वियो त मौला जेके वसियतूं कयूं उन्हनि वसियतुनि खे जॾहिं मां पढ़ां पई त लिटरली उहे ऑलमोस्ट लाइक हिकिड़ी कॉन्स्टिट्यूशन हूंदी आहे न असांखे हिकिड़ो वे आउट ॿुधायो वेंदो आहे ज़िंदगी असांखे कीअं गुज़ारणी आहे त मौला जी उहे जेके वसियतूं हुयूं उन में ख़ुसूसनि जेको जिन ॻाल्हियुनि ते एम्फोसाइज़ कयो वियो ज़ोर ॾिनो वियो उन्हनि में इहो इहो त असांखे अलाह खां डिॼणो आहे उन में इहो ई ज़ोर ॾिनो वियो त असांखे जेके असांजा हमसाया आहिनि उन्हनि जो ख़ुसूसनि ख़्यालु रखिणो आहे हुकूकुल इबाद खे बार बार मौला जन पंहिंजी जेका वसियत हुई उन में वरिजायो ऐं न सिर्फ़ु इहो यतीमनि जो ख़ुसूसी पंहिंजी वसियत में मौला इमाम अली अलाम पंहिंजी उन वसियत में ज़िक्र कयो त यतीमनि खे कॾहिं बि उन्हनि खे बेसहारा नाहे छॾिणो कॾहिं बि ईअं न थिए जो तव्हांजे हूंदे यतीम फाका कशी काटनि या उहे फाकनि जी तरफ़ ख़ूबसूरत ज़िंदगी उन्हनि जी ऐं असांखे उन्हनि खां सिखणु घुरिजे ऐं बिल्कुलु पाण हाणे पंहिंजी नशरियात खे अॻिते वधाईंदासीं ऐं हमद बारी ताला जे लाइ असां वटि अॼु तमामु ख़ूबसूरत आवाज़ जा मालिक ऐं असां सां काफ़ी सालनि खां वठी हू गॾु आहिनि ऐं के टी एन जो हिसो रहिया आहिनि मुख़्तलिफ़ प्रोग्राम्स में बि हिसो रहिया आहिनि अज़ीज़ुद्दीन खाकी साहबु आपको ख़ुशामदीद कहते हैं सर कैसे हैं आप ठीकु हैं जी बड़ी नवाजिश अल्हम्दुलिल्लाह और रमजान उल मुबारक की रहमतें बरस रही हैं माशाल्लाह माशाल्लाह इस इन रहमतों का सिलसिला ऐसे जारी रहे और इस दफा आप हमारे साथ थोड़ा लेट हैं लेकिन हमारे साथ हैं मेहमान रमजान मगर साथ हैं अल्हम्दुलिल्लाह चलिए बहुत-बहुत शुक्रिया हमद बारी ताला के लिए आपसे गुजारिश करेंगे जी बारगाह रब्बुल इज्जत में हमद का नजराना पेश करता हूं वहदहु ज़ात लाज़वाल है तू वहदहु ज़ात लाज़वाल है तू तेरे कुर्बान
है तू नुक्ता दानों से हल ना हो पाया नुक्ता दानों से हल ना हो पाया बिल यकीन ऐसा एक सवाल है तू बिल यकीन ऐसा एक सवाल है तू कुन कहा और हो गया सब कुछ कुन कहा और हो गया सब कुछ बेमिसाल और बाकमाल है तू बेमिसाल और बाकमाल है तू पत्ते पत्ते पे नाम है तेरा पत्ते पत्ते पे नाम है तेरा दिले हर जर्रा में ख्याल है तू दिले हर जर्रा में ख्याल है तू हम हैं सब तेरे बंदे नाची हम हैं सब तेरे बंदाए नाचीज तू ही मालिक है जुलजलाल है तू ही मालिक है जुलजलाल ले है तू हर मुसीबत से तू बचाता है हर मुसीबत से तू बचाता है किए बेनवा की ढाल है तू खाकिए बेनवा की ढाल है तू तेरे कुर्बान बेमिसाल है तू माशाल्लाह माशाल्लाह तमाम प्यारी हमद या हकीकत है जो पत्तो पत्तो जो चुरंद है हवा से लुडन है वो भी अल्लाह के हुक्म का सवा न लुडी है असा काफ़ी असा में अना अची वी है असा को सुठो कम कर वाइम तो असा में आकड़ अची वी है असा चाहिए न ही कम असा कर कदें भी न अल्लाह तबारक व ताला के हुक्म का सवा पत्तो भी को चुरे कोशिश करें कोशिश अल्लाह ताला जो शुक्र अदा करें असा काफ़ी हू थी वह तो असा चाहिए न बस एक्चुअली इंसान विसारे वेठो आ कि असा जो कुछ भी क्यों पाया असा के अल्लाह ताला जी जात दिसे पई आ खास तौर पे जदी असी नाशुकरी कंदासी तब बेशक असा
केतरा किथे ही छो न पुजी वो कड़ी पोजिशन से छो न पहुंची वो पर जर अं विसारे वेठा तो अल्लाह ताला असें ऐसे पे खास तौर पर नाशुक्री अल्लाह ताला जो यही जलाल है ना ता ता पूरी दुनिया एक जगह से बंद थी वही है पूरा सब कुछ बंद थी वह असा वक्त भी अना भी इन शे के मजाक था समझो काफी अड़ा मानू है जन कुछ भी ना कड़ी शे ना अड़ी शे जेके इंसान दिसी भी ना तो सके एकड़ी एड़ी शे सा माना नजर भी कांदी थे इतनी नंडी है मतलब एकड़ो तो भला का शे नजर अचे तमाम बड़ी नजर अचे पर ही तो शे नजर ही कांदी अचे जेका जे असली पूरी दुनिया के हिलाए छजो है तो असा के अल्लाह तबरक व तआला का तौबा करन खपे कोशिश करन खपे त अल्लाह साईं जो जिक्र कयूं अल्लाह साईं खई माफी वठो इंशाल्लाह असा तमाम घणा गुनाहगार हूं त हमद बारी तआला का कोई असा समाजला सा आप मौजूद हैं सो जिक्र खुदा हुआ है तो जिक्र मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हो जाए उसके लिए आपको गुजारिश करेंगे जी खाकी साहब जज़ाकल्लाह सैरे गुलशन कौन देखे दश्ते तैबा छोड़ कर सैरे गुलशन कौन देखे दश्ते तैबा छोड़ कर सैरे गुलशन कान देखे दश्ते तैबा छोड़ कर सूए जन्नत कौन जाए दर तुम्हारा छोड़ कर सूए जन्नत कौन जाए दर तुम्हारा छोड़ कर बिलकाए यार उनको चैन आ जाता अगर बिलकाए यार उनको चैन आ जाता अगर बार बार आते नयों जिब्रील सिदरा छोड़ कर बार बार आते नयों जिब्रील सिदरा छोड़ कर और बख्शवाना मुझसे आसी का रवा होगा किसे बख्शवाना मुझसे आसी का रवा होगा किसे किसके दामन में छुपूं दामन तुम्हारा छोड़ कर किसके दामन में छुपूं दामन तुम्हारा छोड़ कर मर के जीते हैं जो उनके दर पे जाते हैं हसन मर के जीते हैं जो उनके दर पे जाते हैं हसन जी के मरते
हैं जो आते हैं मदीना छोड़ कर जी के मरते हैं जो आते हैं मदीना छोड़ कर सैरे गुलशन कौन देखे दश्ते तैबा छोड़ करे। माशाल्लाह जज़ाकअल्लाह सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह राजा इते असा के ब्रेक वठणो तो ब्रेक था वठूँ अल्लाह तबारक ताला महबूब के वेझो करण की असा तौफीक था फरमाए नो ब्रेक था वठूँ दिसंदा रहो मेहमान रमजान भलीकार अवां सभिनी खे दिल जी गहराइयुनि सां मेहमान रमज़ान जी खूबसूरत नशियात मेहमान रमज़ान में हिन वक़्तु मां डालडा जे किचन में मौजूदु आहियां ऐं डालडा कुकिंग आयल तमामु ज़बरदस्त पैगाम थो ॾिए ऐं डालडा कुकिंग आयल ISO सर्टिफाइड आहे ऐं इंटरनेशनल स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइज़ेशन जंहिंखे सर्टिफिकेट ॾेई छॾियो आहे त बसि पोइ ॻाल्हि ई ख़तमु ऐं उन सां गॾु गॾु बेक पार्लर वारनि जो बि तावन आहे उन सां गॾु गॾु असांखे हमेशह इकरा ॿुधाईंदी आहे हिन जा मीज़ान जा जेके बेवरेजिस ब्रांड्स जेके आहिनि जंहिंमें रेंगो नेक्स्ट आहे कोला नेक्स्ट आहे ऐं फेदप नेक्स्ट आहे सो जेके नेक्स्ट लेवल ई नेक्स्ट आहे त बसि ॻाल्हि ख़तमु सो जमल साहिबु कहिड़ा हालनि तव्हांजा मां ठीकु आहियां तव्हां कीअं ख़ुशि आहियो ख़रीद सां ठीकु आहियो अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन तव्हां कीअं आहियो ख़रीद सां ठीकु हूंदो मूंखे उमेदु आहे त हमेशह अगरि का न का रेसिपी हूंदी आहे मूं वटि अॼु बि रेसिपी हिकिड़ी आहे ऐं कल्ह बि शायदि तव्हां खाधी न तमामु ज़बरदस्त अच्छा ऐं कल्ह वारी जेका रेसिपी हुई उहा सभिनी खे मारे वई जेके बि हिन वक़्तु जेके डिशिस ठहियूं न उन सभिनी खे उहा कल्ह वारी डिश मारे वई हिन ॻाल्हि खे 100% क्रेडिट ॾींदसि मां इहा ॻाल्हि बिन कल्ह ई चई छॾी की तव्हांजो जेको चाइनीज़ फूड ऐं इटालियन फूड आहिनि उन्हनि जी त ॻाल्हि ई अलॻि आहे छा आहे हीउ जेको प्रोग्राम आहे असल में आहे रमज़ान जो प्रोग्राम माण्हू खाधा पकौड़ा अहिड़ी टिशूं फ्राई खाईंदा आहिनि बाक़ी हू अगरि मुंहिंजो अगरि जो प्रोग्राम कंदो आहे कैफे सिंध जो हिते केटीएन ते हलंदो आहे मुंहिंजो उन में मूं वटि काफ़ी वैरायटी हूंदियूं आहिनि देसी खाधनि ते हाणे रमज़ान जे हवाले सां प्रोग्राम आहे त मां उन हिसाब सां कॾहिं लाइट हूंदियूं आहिनि कॾहिं बि डिशिस हूंदियूं आहिनि मूं वटि त अॼु बि मूं वटि जेका रेसिपी आहे उहा बि पटेटो आहे अॼु मां कोटेड पटेटो मां तव्हांखे ॿुधायां त हीअ जेके अहिड़े तरीक़े सां मुंहिंजी कटिंग कई आहे जीअं पाण सिंधी में चवनि फारूं कटींदा आहियूं अहिड़े टेप जूं आहिनि जूं स्लाइसिस जेके चवंदा आहियूं पाण हिनखे हीअ स्लाइसिस कटियल आहिनि हिन खे मूं पाणी में बॉइल कयो आहे पहिरियां पाणी में हिनखे बॉइल करे ऐं हिन में थोरो लूणु पाणी में बॉइल कयो पर हिनखे हाफ़ टन मां बॉइल कयो हिनखे फुल बॉइल नाहे कयो अगरि फुल बॉइल कंदा त हीअ टुटी वेंदो पोइ ख़राबु थी वेंदो मतिलबु कचो पको जी बिल्कुलु हा हिन में हिकु असीं शयूं शामिलु कंदासीं उहो मां तव्हांखे ॿुधायां थो हिन में मैदो शामिलु कंदासीं हिन में मैदो शामिलु थींदो हिन में ब्रेड क्रम शामिलु थींदो ऐं हिन में मसाला जेके आहिनि उहो मां तव्हांखे ॿुधाए छॾियां त छो हिन में असल में इहा इंग्लिश आइटम आहे पर असां हिनखे पंहिंजे सिंधी स्टाइल सां ठाहींदासीं उहे मसाला असीं हिन में शामिलु कंदासीं जेको असीं ॻोठनि में खाईंदा हिन में थोरो हैड शामिलु कंदासीं थोरो स्पाइसी हूंदो चटपटो बि हूंदो हिन जे करे त असल में हीअ आहे नालो हिन जो आहे कोटेड पटेटो हिनखे असीं जे कोटिंग कंदासीं उहा कंदासीं ब्रेड क्रम जी हिन में हिकिड़ो चमचो जेको आहे अधु चमचो हैड अधु चमचो जो हिकिड़ो मूं हिन में शामिलु कयो अछो ज़ीरो भुॻल हिन में लूणु थोरो शामिलु कंदुसि छो जो लूणु ऑलरेडी हिन में बॉइल थियल आहे हिन में जी अच्छा हिन में थोरो चाट मसालो बि शामिलु कंदासीं जी ही हाफ़ बॉइल आहे करणो छा हिनखे त तेल गरम कंदासीं फ्राई कंदासीं हिनखे अच्छा हिन सां गॾो गॾु हाणे हिन में जेको मैदो आहे उहो असीं शामिलु कंदासीं तव्हां तेल गरम कयो अच्छा हाणे हिन में जेको मैदो आहे उहो असां हिन में लॻायूं मथां हाणे कबो मिक्स ठीकु आहे हीउ मिक्स थी वियो त हिन में मिक्स करण जो मैदे लॻाइण सां मैदे लॻाइण सां कोटिंग जेका आहे ॾाढी सुठी थींदी आहे उहो टुटंदो न आहे उहो हिन में जेका ब्रेड क्रम्स खणंदासीं उहा मिक्स सुठे तरीक़े सां करिणो आहे आसान आहे ऐं मज़ेदार आहे ॿार वॾा शौक़ सां खाईंदा आहिनि हीअ तव्हां टमाटो केचप सां बि खाए सघो था या पंहिंजी चटणी ठाहियो हुन सां बि खाई सघो था पर आहे ॾाढी मज़ेदार आहे ऐं कोशिशि कंदो आहियां नई नई वैरायटी आहे पटाटनि जी इलाही वैरायटियूं मां तव्हांखे ॿुधायां हींअर रोज़ो आहे पर मुंहिंजी दिलि हींअर ईअं थी चए त मसाला ई लॻल आहिनि पटाटा ई नज़र ईअं पिया अचनि त माण्हू हींअर ईअं खाए
हाँ जी को मस्त ही पचाण का बगैर राजा ही जो हुआ मैं तुम्हें बताया हाँ कैसे कोटिंग जमा कर दूँ कोहन तरीके से कर दूँ ठीक है ही जो को मसालो है ही छाजो मसालो है ही ब्रेड का डबल रोटी चोरो डबल रोटी इज वेरी गुड ठीक है ही हेड तरीके से हाँ इन सतान मिले ये फ्राई थी ना ही जो को हाफ मतलब भी कच्चा है ना कैसे हाफ बाकी थी ना इनमें तेल में फ्राई थी ना डाटी मजेदार रेसिपी है तां नोट जोड़ कर इनके आने तरीके से ठायो घर में हम मुख्य उम्मीद है तुम कई पसंद इंदी डिश जिका है ठाया पियो छो जो पकौड़ा तो अक्सर थींदा ना रोल अक्सर मानो हर वो दिन आए खाली मान रोल है पकौड़ा तो घर में ठाए या मिर्चन जा पकौड़ा पकौड़ा या पालक जा आन या मिक्स सब्जी जा पकौड़ा आन या खाली बेसन जा मानो ठाईंदा ना पकौड़ा में खाली बसर मसाला विझी पर ही जिका वैरायटी है अलग पटाटो कटलेट ठहंदा ना जिके टिक्कियूं ठाईंदा ना ही जिका डिश है जिका ता रेसिपी बुधाया पिया इन जो नालो ता छा बुधायो कोटेड पोटैटो मतलब असन के इनके ही जिका जी कोटिंग कई पिया वो ब्रेड क्रम जी कोटिंग है जी तो असन नालो इन जो रखला मतलब कोटेड पोटैटो ठीक है इलाही पटाटे मां ता बुधाया थी ये वही गलत पटाटे इलाही वैरायटी हुन जैकेट पोटैटो आ हां उन के अलावा जैकेट पटाटो के अलावा एक ठंदो आ सट बैक पोटैटो पर वो इंग्लिश खादन में अक्सर में असी इस्तेमाल कंदा हूं इंग्लिश खादन में माशाल्लाह इनन के पोहाणे पचाणो पोंदो इन में बस इन के ये सब मजी लगाएम सब ने लगाए फोन का फ्राई कंदस बस पो तैयार थींदा पो ही तैयार थींदा पो सा टमाटो केचप सा के खाई खाई सको ता एकड़ो ता करे दिखारे तो पो असा पा तेल गरम थे थोड़ा तेल गरम थे और तेल गरम थोड़ी में जे ब्रेड गरम हां था दो तेल ने करे हेलो चलो ता इन के बिल्कुल कंटिन्यू कियो थैंक यू सो मच हमारी भाई इंशाल्लाह थोड़ी देर खां पो ता ना बियर इंदासी आए जी तो राजा जैसा खुसूसन गलायूं पे आया में अजहर ही रहो आहे मौला अली जी शहादत जा दी पे हालन रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दफा मौला अली का पुछो तो ताए खबर है इन दुनिया में वो बे इंसान केड़ा है जेके बदनसीब तरीन इंसान है जिनका पोए मौला अली जन चयो त बिनी जो तो मुखे खबर ना पर एक इंसान तो जरूर खबर आ जो जवाब दींदे मौला अली चयो त एक वो इंसान दुनिया जो बदतरीन आ बदनसीब तरीन इंसान आ जै हजरत सालेह अलैहिस्सलाम जी जेका ऊंटनी हुई उन जा पेर कटिया हुआ वो सभी का बदनसीब तरीन इंसान आए लाए मौला कायनात जन रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन के चयो तो उन जवाब उन खबर तवा के हुंदी तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन जवाब दिनो तो बो इंसान इन दुनिया जो बदनसीब तरीन इंसान हुआ जो अवं के जरब लगाई अच्छा सभी की खबर आ रसूल करीम सल्लम पे इन गाल जी इन गाल के बुधाए छो हो अवं के कि शहीद किया इवन इमाम हसन अलैहिस्सलाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जी उन शहादतों कि ये सजी शूँ उन बुधाई वही हुई मुलजिम की गाल कही उत पा करीम सलम यो भी फरमा तो हज़रत आदम जो इलम नूह जो तकदस हज़रत इब्राहिम की इस्तकामत हज़रत मूसा की ताकत ईसा की इबादत इखलाक ऐसो है तो मौला अली अलैहिस्सलाम बिल्कुल तमाम खूबसूरत गाल खूबसूरत ये असि नशरियात नशरियात में अस माशाल्लाह खूबसूरत आवाज रखंदड़ असा सा मशहूर मारूफ नाथवान है सोसवान सादिया रजा अस सगत मौजूद है आपको खुशामदीद कहता है कैसे हैं आप ठीक हैं आई तो ये भी बताइंदी हलां तो माशाल्लाह सा फाउंडर आहिन फाउंडर ऑफ मोहम्मद रोशनी नाथ अकेडमी है आहे उनन जी आए माशाल्लाह सा नाथ सिखाईना इन बारन के बहुत बहुत ही शानदार अल्लाह का तो यही बात है आपसे हुई थी और उसी पे माशाल्लाह इस दफा भी आप हमारे साथ हैं अल्लाह करे मेरी खुशकिस्मती है कि पिछले साल भी आज के दिन हम लोग इकट्ठे थे और अहले वैत का जिक्र मिलकर हम सब ने किया माशाल्लाह मौला कबूल फरमाए बिल्कुल सो बिस्मिल्लाह आपको गुजारिश करेंगे सबसे पहले नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनाने के लिए सरे आईना सुनते हैं फसे दीवार सुनते हैं सरे आईना सुनते हैं पसे दीवार सुनते हैं जहां भी हो वहीं से दो सदा सरकार सुनते हैं जहां भी हो
सदा सरकार सुनते हैं गुनाहगारों दुरूद वालेहाना भेज कर देखो अपने उम्मती का नगमाए किरदार सुनते हैं वो अपने उम्मती का नगमाए किरदार सुनते हैं सदके जान की रहमत लिल आलमीनी पर मैं सदके जान की रहमत लिल आलमीनी पर पुकारो जितनी बार वो हर बार सुनते हैं पुकारो चाहे जितनी बार वो हर बार सुनते हैं और मुजफ्फर जब उनकी नात पढ़ता हूँ मुजफ्फर जब किसी महफिल में उनकी नात पढ़ता हूँ मेरा ईमान है वो तो मेरे सरकार सुनते हैं मेरा ईमान मेरा ईमान मेरा ईमान है वो तो मेरे सरकार सुनते ब्रेक जो वक्त है ब्रेक का वापस अचूँ ऐसा रहो मेहमान रमजान भलीकार अव सभी के दिल की गहराइयों से अज वीह रोजो वीह रोजे की इफ्तार नशरियात में मेहमान रमजान में अवा सभी के एक दफो वरी दिल की गहराइयों से राजा मेमन की तरफा भलीकार अज गाल हले पई मौलाए कायनात मौला अली अलैहिस्सलाम जी सवेल एक गाल कही तो पान करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमायो तो जो है सो जैसे माँ इल्म जो शहर आया तो अली उन दरवाजो है बिल्कुल यह हकीकत है जो अली जो दोस्त है वो हर मानू जो दोस्त है अली की दोस्ती बुराइन के इं खाए थी जी कें काठियन के बाह खाई है इं खाई है रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया जो अली जो दोस्त है वो मुझे दोस्त है जो मुझे दोस्त है वो खुदा जो दोस्त है ढी खूबसूरत हदीस नबवी है भलीकार अलहमदुल्ला अज वीह रोजो है वीह रोजे की नशरियात में तुम शामिल आयो असा गड इन मौके ते छा बुधाइंदा न सिर्फ वीह रोजो है पर उने दा गदो गद
दरपते अली जो बियो डी इंडिया है सर बिल्कुल उन हवाले से एक मनकबत है तां जे समाज में नजर बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह हेलो जी जी प्लीज बुधायो आवाज अच्छे तो सर हां अच्छे बिल्कुल तां बुधायो बिल्कुल अवाम बिस्मिल्लाह कियो मनकबत बुधायो अलकम द अली जी इनायत अबू जर खां पुछ जा अली जी इनायत अबू जर खां पुछ जा सखावत वरी कै सिकंदर खां पुछ जा वाह वाह अली जी जलालत अली जी जमालत अली जी कमालत कलंदर खां पुछ जा सखावत वरी कै सिकंदर खां पुछ जा अली जा इशारा अली जूं उछालूं अली जा इशारा अली जूं उछालूं कमर आफ्ताबो समंदर खां पुछ जा सखावत वरी कै सिकंदर खां पुछ जा अली जी इनायत अबू जर खां पुछ जा वाह अली जी शुनाखत अली जी शुजात बिलाशक तू कुरान अतहर खां पुछ जा सखावत वरी कै सिकंदर खां पुछ जा अली जी इनायत अबू जर खां पुछ जा माशाल्लाह अली जी तहारत अली जी लताफत वनी यार तू मुश्को अंबर खां पुछ जा सखावत वरी कै सिकंदर खां पुछ जा अली जी इनायत अबू जर खां पुछ जा अली जी इबादत अली जी शहादत तू काबे ए मस्जिद के मिंबर खां पुछ जा सखावत वरी कै सिकंदर खां पुछ जा अली जी इनायत अबू जर खां पुछ जा अली जी सदाकत अली जी अदालत कसम सां तू मरहबो अंतर खां पुछ जा सखावत वरी कै सिकंदर खां पुछ जा अली जी इनायत अबू जर खां पुछ जा अली जी इमामत अली जी अमानत नबी पाक जे पाक बिस्तर खां पुछ जा सखावत वरी कै सिकंदर खां पुछ जा सुभान अल्लाह अली जी इनायत अबू जर खां पुछ जा पुछन घर तो चाहीं अली जी फजीलत राजा साईं बिस्मिल्लाह जबरदस्त पुछन घर तो चाहीं अली जी फजीलत साकीअ जहिड़े कंहिं सनागर खां पुछजां सखावत वरी कंहिं सिकंदर खां पुछजां अली जी इनायत अबू जर खां पुछजां सखावत वरी कंहिं सिकंदर खां पुछजां वडी मेहरबानी सर साकी अबड़ो साहब ए साकी अबड़ो साकी नालो ही क्रिएशन जो नालो है माशाल्लाह तमाम वडी मेहरबानी लख थोरा तमाम इवन गुजलनी भी जेकर जेके अशआर पढ़या छा अशआर या सुभान अल्लाह माशाल्लाह सो हां माशाल्लाह से गेस्ट मौजूद है उन्हें जो वधिक वक्त न वठंदासी आए अब आपको दोबारा से हम गुजारिश करेंगे बिस्मिल्लाह मन के बाद आप सुनाएंगे फकीरों का है क्या चाहे फकीरों का है क्या चाहे जहां बस्ती बसा बैठे अली वाले जहां बैठे अली वाले जहां बैठे वही जन्नत बना बैठे अली वाले जहां बैठे वही जन्नत बना बैठे और ये कौन आया कि इस्तकबाल को सब उठे ये कौन आया कि इस तकबाल को सब अंबिया उठे ना बैठेगा कोई जब तक ना बैठेगा जब तक फातिमा बैठे ना बैठे गा कोई जब तक फातिमा बैठे अली वाली
बैठे और कोई मौसम कोई भी वक्त हो कोई इलाका हो कोई मौसम कोई भी वक्त हो अरे कोई इलाका हो जहां जिक्र अली छेड़ा जहां जिक्र अली छेड़ा वहीं दीवाने आ बैठे जहां जिक्र अली छेड़ा वहीं दीवाने आ बैठे अली वाले जहां बैठे वहीं जन्नत बना बैठे सुभान अल्लाह माशाल्लाह क्या बात है बहुत अच्छी आवाज़ और जैसे मैं हमेशा बात करता रहता हूँ हमेशा मां बुधाई दुरंदो आया मां के चांदा हूं तो जदे भी जिक्र थिंदो है मौलाए कायनात जो पान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो या उन जे अहले आया जो त उता जी महफिल उन जी कैफियत अलग थी वेंदी है नडो ब्रेक था वठो यही है यार ब्रेक था आपके बहुत ज्यादा मशहूर हैं आप एक बार फिर हमारे साथ थी सो नाज़रीन तेरे एक नडो ब्रेक वठंदा से ब्रेक खा पोए बियर हाजिर थिंदा से असा गड रह जो नाज़रीन अवांखे भेरों बीहर भरी कार चवंदासीं असांजो लास्ट सेगमेंट आए जी तो लास्ट सेगमेंट में असां सां गॾु नॉर्मली स्कॉलर्स मौजूद हूंदा आहिनि जिन सां असां मुख़्तलिफ़ सवाल जवाब कंदा आहियूं ऐं अवां वटि बि जेकर कोई सवाल हुजे यकीन अवां पुछी सघो था हींअर राजा सां गॾु कॉलर बि मौजूदु आहे पहिरियां असीं कॉल रिसीव कंदासीं अस्सलाम वालेकुम हलो अस्सलाम वालेकुम हलो अस्सलाम वालेकुम I think all call disconnect थी वही बिल्कुल पाण ही आखिरी सेगमेंट में आयूं आखिरी सेगमेंट में जेको बयान हुंदो आहे जेके ॻाल्हियूं हूंदियूं आहिनि ऐं बिल्कुल उहे सम्झ वटां हूंदियूं आहिनि ऐं जेको माण्हू उन्हनि ॻाल्हियुनि खे सम्झी वियो उहो पूरी काइनात खे सम्झी वियो पाण जमाल जी तरफ़ हलंदासीं पहिरियां ऐं उन खां पोइ असां अलामा साहिब तरफ़ ईंदासीं हिकु दफ़ो वरी शेक जी तयारी पियो कयां मां अॼु ड्रिंक में शेक आहे कॉकटेल शेक आहे कॉकटेल शेक लाइ मां तव्हांखे ॿुधायां त बनाना आहिनि केला जेके उहे शामिलु कंदासीं चीकू आहिनि उहे बि शामिलु कंदासीं ऐं ॿियो हुन में खजूर जेको आहे उहो असीं हिन में शामिलु कंदासीं खीर हिकिड़ो पाए ॿ केला आहिनि ॿ चीकू आहिनि चारि अदद खजूर आहिनि उहे असीं शामिलु कंदासीं खंडनि में असीं कोन शामिलु कंदासीं कॾहिं बि शेक ठाहियो त कोशिशि कजो त फ्रूट जीअं पपीतो आहे उन मां ठाहे सघो था केले मां ठाहे सघो था अंब मां ठाहियो था चीकू आहे उन मां बाक़ी के खटी शइ मां जेका बि हुजे उहो फ्रूट खटो आहे उन मां शेक न ठहंदो आहे चलो बसि असांजो ऑलमोस्ट शेक बि रेडी थी वियो आहे तव्हां हिनखे बिल्कुलु डिश आउट करे वठो पटाटा बि तयारु थी चुका आहिनि सही राजा नालो तव्हां यादि आहे यार इहो ॾाढो ॾुखियो हुयो नालो कॉटेड पटेटो कॉटेड पटेटो कॉकटेल शेक डालडा जे किचन में डालडा कुकिंग आयल वारनि जे ताबुन सां तव्हां हीअ नशरिया ॾिसो पिया उन सां गॾु गॾु ॿुधायूं बेक पार्लर वारनि जे ताबुन सां ऐं हिन वक़्तु असां गॾु सैद बाकर अब्बास ज़ैदी साहब बि आहिनि आपको बि ख़ुशामदीद कहते हैं और एक कॉल बि मौजूदु आहे मेरे ख़्याल से अच्छा आपको ख़ुशामदीद कहते हैं सर और नादीन मां तव्हांखे ॿुधाईंदो हलां त हीउ जेको सेगमेंट हूंदो आहे आख़िरी सेगमेंट इहो असांजो जेके अलामा ईंदा आहिनि जेके बयानु कंदा आहिनि इहो ॿुधण वटां हूंदो आहे सो बिल्कुलु ॿियनि सभिनी शयुनि खे हाणे छॾिजो ऐं हीउ जेको सेगमेंट आहे इहो ॿुधण वटि आहे ऐं मां अॼु तव्हांखे ॿुधाईंदो आहियां अॼु वीहों रोज़ो आहे ऐं वीहें रोज़े अॼु ज़रबत आई हुई मौला अली अलाम खे ऐं अॼु कंटिन्यू इहो सिलसिलो हले पियो त पाण करीम सलाह अली अलाम फ़रमायो त मेराज वारी राति अलाह साईं मूंसां मौला अलीअ जे बारे में टिनि शयुनि जी वही कई त अली परहेज़गारनि जो पेशवा आहे ऐं मोमिननि जो वली ऐं नूरानी चहिरनि जो रहबर आहे त बिल्कुलु पाण मौलाए काइनात अली अलाम खे पंहिंजो जेको आहे सो भाइरनि वांगुरु सम्झंदा हुया भाउ सम्झंदा हुया ऐं असांखे बि खपे त असां उन्हनि जी पैरवी कयूं उन घराणे जी पैरवी कयूं त पाण हींअर ज़ैदी साहब खां जी तरफ़ ईंदासीं ज़ैदी साहब मौलाए काइनात अली अलाम का ज़रबत का दिन है अॼु
तो उनकी ज़िंदगी के बाबत कुछ बयान करें और आज के दिन के हवाले से उनकी शहादत के हवाले से कुछ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 19 की जो रात है वो शब ज़रबत है, आज जो है वो दिन गुजर गया 20 का। और आपकी ज़िंदगी के बारे में कोई कलाम नहीं कर सकता और आपके असरार को कोई बयान नहीं कर सकता। हम जो चीज़ें कुरान करीम में और रसूल गिरामी ने बयान फरमाई हैं उन्हें नकल कर सकते हैं। तो यहाँ से शुरू करते हैं कि आयत मुबाहला बहुत मारूफ आयत है जिसमें रसूल गिरामी ने ईसाइयों के साथ मुबाहला किया था हक्कानियत इस्लाम के लिए। बेशक। तो उस मुबाहले में जिन हस्तियों को आप लेके गए उनमें आप थे और आपकी साहबजादी जनाब फातिमतुज़्ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा और आपके दो नवासे हसन हुसैन और मर्दों के एतबार से जिसे आप अपने साथ ले गए वो अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब हैं। इस आयत में जो आयत मुबाहला है बहुत मारूफ है। कुरान करीम यूँ कहता है ताला नदुआ बनाना व अबनाकुम व निसाना व निसाकुम व अनफुसना व अनफुसकुम। तुम अपने बेटों को लाओ हम अपने बेटों को लाएं, तुम अपनी ख्वातीन को लाओ हम अपनी ख्वातीन को लाएं, तुम अपने नफ्सों को लाओ हम अपने नफ्स को लाएं। अमीरुल मोमिनीन को रसूल गिरामी ने अपना नफ्स करार दिया। नफ्स के क्या माना है, नफ्स किसे कहते हैं? अरबी लुगत के एतबार से नफ्स के माना ऐन। अगर आप किसी शख्स को कहें ना कि मैंने बेआईने ही उसे देखा है, यानी उसी को देखा है उसके अलावा किसी को नहीं देखा, ठीक है। ऐन और नफ्स एक माना रखता है। अली यानी अगर तर्जुमा करूं उर्दू में सही तर्जुमा हकीकी तर्जुमा अली बेआईने ही मैं हूँ। वाह वाह सुभान अल्लाह माशाल्लाह, ठीक है। लेकिन ये बात तय है कि रसूल गिरामी की एक साथ है जो ख़त्मी मरतबत है जिन पर नबूवत ख़त्म हो गई। अमीरुल मोमिनीन वसी हैं इस नबी के, लेकिन मरतबे के एतबार से आप देखें कि रसूल गिरामी ने उन्हें अपना नफ्स कहा। सुभानअल्लाह। फ़ख्र राज़ी मुफस्सिर हैं कहते हैं कि इस आयत के ज़ेल में कहते हैं कि मैं इसके क्या माना करूं। ऐन के माना तो होते हैं एक, एक तो नहीं थे ये दो थे। एक वो हस्ती थी जो हिजरत करके चली गई, एक वो हस्ती थी जो हिजरत में उनके बिस्तर पे सोई, दो थे। तो क्या माना करूं इस आयत के, तो वो कहते हैं कि जो करीब तरीन माना है वो ये है कि अली रसूल गिरामी के साथ तमाम फजाइल और सिफात में शरीक हैं इल्ला ये कि नबी नहीं है। वाह वाह। रसूल गिरामी ने खुद फरमाया या अली अंत मिन्नी बेमंजिल हात बेमंजिलत हारून अमिन मूसा अन्नहुल्ला नबी आबादी। आप की नस्बत मुझसे वैसी है जैसे हारून को मूसा से थी, लेकिन हारून नबी भी थे, मेरे बाद कोई नबी नहीं है, आप नबी नहीं हैं। बकिया जो सिफात हैं के एतबार से मकामात विलायत के एतबार से अमीरुल मोमिनीन जो है वो रसूल गिरामी के साथ हैं। अब अगर उनकी ज़िंदगी का जायज़ा लिया जाए तो काबे में आपकी विलादत है, मस्जिद में आपकी शहादत है, और इस दरमियान में हर रोज़ आपका इस्लाम के लिए सर्फ हुआ है, जिहाद है। अगर आप मदीने की मक्के की ज़िंदगी देखें तो रसूल गिरामी जो है वो उनको असलम उन्होंने आंखें खोल ली रसूल की गोद में। रसूल गिरामी ने उन्हें परवान चढ़ाया है, रसूल गिरामी के पास ही रहते थे। ना इस वजह से जो कि लोग कहते हैं कि जनाब अबू तालिब जो है वो कसीरुल औलाद थे और माली तौर पर उनको मुश्किल थी लिहाजा रसूल गिरामी ने उन्हें ले लिया था अपनी गोद में। नहीं, अबू तालिब बनी हाशिम के सरदार थे और उनकी एतबार से कोई माली परेशानी उनको नहीं थी। लेकिन जो मसलहत है वो ये है कि रसूल गिरामी अपने सालार को अपने कमांडर को अपनी गोद में पालना चाहते हैं माशाल्लाह, और आपने अपनी गोद में पाला और वो
امیر المومنین نہج البلاغہ میں فرماتے ہیں کہ میں رسول گرامی کس طرح سے پیروی کرتا تھا جیسے اونٹنی کا بچہ اونٹنی کے پیچھے چلتا ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ. اس طرح سے پیروی کرتا تھا. تو یہ جو مکے کی زندگی آپ دیکھیں کہ رسول گرامی نے بڑی سخت گزاری ہے. اگر کوئی دفاع کرنے والا ہے رسول گرامی کا وہ علی ہے. بے شک بے شک. بچے ہیں چھوٹے ہیں, لوگ مشرقین جو ہیں وہ مکے کے بچوں کو نوجوانوں کو رسول گرامی کے پیچھے لگاتے ہیں پتھر مارتے ہیں, علی ہیں جو دفاع کرتے ہیں. یہ بچپن کی زندگی ہے. سبحان اللہ. پھر جب آپ نے ہجرت کی تو امیر المومنین کو اپنے بستر پہ کہا کہ سو جائیں. کیا بات ہے. واہ. امیر المومنین نے یہ پوچھا کہ آپ محفوظ رہیں گے, اپنی جان کے بارے میں نہیں پوچھا. رسول گرامی فرمایا میں محفوظ رہوں گا. علی وہ ہیں کہ جو ایک ایک رات میں ہزار ہزار رکعت نماز پڑھتے تھے. اللہ اکبر. ان کی عبادت یہ تھی. اب ایک ایسا آدمی جو ساری رات جاگتا ہو وہ کیسے سوئے گا؟ حکم ہے اب سو جاؤ. واہ. اس رات کو سونا ہے علی نے. واہ. تو اس راز کو پہچاننا پڑے گا ہمیں. علی اگر عادتاً ان کو عادت پڑ گئی تھی, جیسے لوگوں کو جاگنے کی عادت ہو جاتی ہے, رات کو سو نہیں سکتے وہ, کیا بات دن میں عادت ہو گئی تھی عبادت کی, اگر ان کو عادت ہو گئی تھی عبادت کی تو اس رات بھی سو نہیں سکتے تھے. کیا بات ہے. سوئے ہیں, اس کا مطلب یہ کہ وہ عبادت بھی جو کرتے تھے وہ عادتاً نہیں کرتے تھے, وہ اطاعتاً کرتے تھے. سبحان اللہ. جو حکم الہی ہے اسے انجام دینا ہے. اگر جاگنا ہے تو اطاعت ہے, سونا ہے تو بھی اطاعت ہے. لہذا ماشاءاللہ تاریخ نے نقل کیا, مفسرین نے نقل کیا کہ آپ جو ہے اس رات کو سوئے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اگر کسی کو عادت ہو جائے تو وہ پھر نہیں سو سکتا. اس کا مطلب یہ کہ آپ کو نہ عبادت کی عادت تھی بلکہ آپ عبادت کرتے تھے خدا کی فرما برداری اور اطاعت کے لیے. بے شک. یہ اہم بات ہے. علی کی ذات میں اطاعت رسول جو ہے وہ یہاں سے نظر آئے گی. جیسے کہ میں نے عرض کیا نہج البلاغہ میں فرمایا کہ میں اس طرح سے رسول گرامی کے پیچھے چلتا تھا جیسا وہ فرماتے تھے. آپ سوئے, ٹھیک ہے. روایات میں آیا کہ خداوند عالم نے میکائیل اور جبرائیل کو بلایا. کیا بات ہے. کہا کہ تم میں سے ایک کی عمر زیادہ ہے تو تم میں سے کوئی ایثار کرے گا اپنی عمر دوسرے کو دے دے. تو دونوں خاموش ہو گئے. پھر خداوند عالم نے میکائیل اور جبرائیل سے کہا کہ زمین پہ دیکھو, یہ علی ہے. واہ واہ. کہ رسول نے حکم دیا سو جاؤ, خطرہ ہے قتل کا. کیا بات. انہوں نے پروگرام بنایا تھا رسول گرامی کو قتل کرنے کا. بالکل. آپ نے جب ہجرت کی تو قتل کا پروگرام بنا چکے تھے. علی بستر پہ سوئے ہیں, رات کو انہوں نے حملہ کرنا ہے قتل کرنے کے لیے. تو علی نے اپنا پورا وجود تلواروں کے سائے میں رکھا اور اس پہ سوئے. سبحان اللہ. یہ وہ ہستی ہے جس کے اطمینان اور یقین کا خدا پر یہ مقام ہے کہ اس کے لیے تلواریں کوئی اثر نہیں رکھتی. اس کے لیے جو ہے وہ حکم الہی اہم ہے. رسول نے حکم دے دیا تو سو گئے, تلواروں کے سائے میں سو گئے, ٹھیک ہے. تو پھر آپ نے فخر کیا, یعنی خداوند عالم نے جبرائیل اور میکائیل پہ فخر کیا. دیکھو یہ ایک بھائی ہے جو اپنے بھائی کو اپنی زندگی دیتا ہے. ماشاءاللہ. تم نہیں دینا چاہتے ایک دوسرے کو زندگی اپنی, ٹھیک ہے. اگر ہم آ جائیں مکے میں ہی دیکھیں کہ شعب ابن ابی طالب میں رسول گرامی اپنے خاندان کے ساتھ رہے, امیر المومنین بھی وہاں ہیں, بچے بھی وہاں ہیں. 3 سال تک سختی گزاری آپ نے, اور اس شعب کے اندر بعض راتیں بلکہ کافی راتیں ایسی گزری جس میں کھانے کچھ نہیں ہوتا تھا, تو کھجور کی گٹھلیاں جو ہیں وہ کھاتے تھے. اللہ اکبر. اور گزارا کیا. یہ سختی ہے, معاشرتی سختی ہے, اقتصادی پابندی تھی معاشرتی, کوئی مل نہیں سکتا تھا, کوئی انہیں کچھ بیچ نہیں سکتا تھا, ٹھیک ہے. اور یہ تمام جو جہاد ہے وہ انہوں نے انجام دیا. کیا بات ہے. اگر ہم مکے سے چلنا شروع کریں مدینہ کی طرف, تو رسول گرامی ہجرت فرما گئے. امیر المومنین نے رسول گرامی کی تمام جو امانتیں تھیں واپس کی, آپ امانت دار تھے. اور پھر اپنے گھرانے کو لے کر
अपनी वालदा फातिमा बिनत असद और जनाब ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा और दीगर अहले खाना को लेकर आप मदीने की तरफ गए हैं। वहाँ पर रसूल गिरामी जब पहुँचे तो उन्होंने अंसार को और महाजरीन को एक दूसरे का भाई बनाया है, लेकिन ख़ुद इंतज़ार किया। क्या बात है, लोग पूछते रहे कि आप अपने अपने लिए किसको अपना भाई बनाएंगे, तो कहा कि मेरा भाई आ रहा है। सुभान अल्लाह। जब अमीर अल मोमिनीन वहाँ पहुँचे तो फिर आपने सिगाए अखुवत पढ़ा अपने और अमीर अल मोमिनीन के दरमियान धराले के आप लोग जानते हैं कि वो चचाजाद भाई थे। उसके बावजूद ये जो मुआखात है मारूफ है आपने अमीर अल मोमिनीन के साथ अंजाम दी। उसके बाद हम देखते हैं कि कुछ अरसे बाद जो है वो आपकी शादी होती है। अमीर अल मोमिनीन की शादी जनाब ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के साथ हुई और ज़ाहिरन 9 साल की उम्र थी जनाब ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की, 9 या 10 साल की जब शादी हुई है, तो 2 हिजरी थी या 3 हिजरी, ज़ाहिरन 3 हिजरी शादी हुई है। तो रिवायात में आया है कि या अली, जनाब ज़हरा का कोई हमसर ना होता अगर अली ना होते। बेशक इस कायनात में कोई इस काबिल नहीं था कि वो जनाब ज़हरा के साथ हमसरी कर सके। ये मकाम आपको मिला। और उसके बाद आप देखें कि जब जंगों का आगाज़ हुआ, बदर से लेकर जंगे खंदक तक, जंगे अहज़ाब तक, आप देखें कि अली हैं जो हर मार्के में आगे हैं। बिल्कुल बिल्कुल। बदर में अगर आप जाएं तो मुशरिकीन के जितने सरदार थे कुल 70 आदमी मारे गए, उसमें से 35 आदमी अमीर अल मोमिनीन ने कत्ल किए और उनमें शैबा व अतबा और जो बड़े बड़े उनके लड़ने वाले थे वो सब अमीर अल मोमिनीन के हाथों कत्ल हुए। और ये जो मुशरिकीन की का बुग्ज़ और कीना है ये अहले बैत की निस्बत खुसूसन अली और औलाद अली की निस्बत से रहा आखिर तक। और यजीद ने शाम के दरबार में इस बात का इजहार किया कि मैंने बदर में मारे जाने वालों का बदला लिया है। अल्लाहु अकबर। तो अब देखें कि अली के फर्जंद को भी अगर करबला में कत्ल किया जाता है तो वो बुग्ज़ और कीना उनकी निस्बत से जो हसद उनको था वो किया गया। ये वो ख़ानदान है जिसने दीन की हिफाजत की है। बेशक खुदावंद आलम ने सूरह कौसर में बयान किया, इन्ना आताइना कल कौसर फसल्लि रब्बिका वन्हर इन्ना शानिका हुवल अबतर। आप को हमने कौसर दिया है, आप उसके शुक्राने के तौर पर नहर करें और नमाज पढ़ें। ये जान लें कि दुश्मन अबतर रहेगा। दुश्मन क्यों अबतर रहेगा? उसकी नस्ल नहीं चलेगी। दुश्मन ये चाहता था कि रसूल की नस्ल ना चले ताकि ये दीन आगे ना पहुंचे। खुदावंद आलम ने फरमाया हमने आपको कौसर दिया है, ये आपकी नस्ल भी बढ़ाएगा आपके दीन को भी बचाएगा। बेशक बेशक। और आज तक आप देखें कि नस्ल कौसर जो है रसूलुल्लाह की नस्ल जो है जो कि चली है अली और ज़हरा से, वो आज तक दीन को बचा रही है। आज भी आप देखें कि उनकी औलाद है जो दुनिया के जालिमों के मुकाबले पर खड़ी है। सुभान अल्लाह। वक्त की कमी है, अदरवाइज़ आपसे ज़रूर और भी बहुत ही खूबसूरत आपने जवाब दिए और आपसे कुछ और भी सवाल ज़रूर पूछेंगे, लेकिन संजो वक्त थान ख़त्म थी व्या। हम आपके बहुत ज़्यादा मशहूर हैं, आप आज हमारे साथ मौजूद थे। आए केरी ने खूबसूरत गाल कही, आए फ़ज़ाइल मौला अली हुजन या फ़ज़ाइल अहले बैत हुजन। यकीन असा भेकड़ी ट्रांसमिशन छा पर जितरा ही प्रोग्राम्स कहें उ घटन त बस वेंदे वेंदे असा यो ही चंदी परवरदिगार का असा यही दुआ घुरासी तो परवरदिगार असंखे ओढ़ो कर छो जो तमूँ अस सुरखुरू थी सूँ आई असें दिल में हुबे अली है न हुबे अली के सदके असा तुआ घुरासी परवरदिगार असें गुनाहन की माफ़ी दिजो असि नेमत अता कई उन नेमत के असें पैरवी करण की भी तोहफी बस अल्लाह तबरक व तआला अवां जो ऐं असां जो ही इबादतूं क़बूल फरमाए। यही दुआ है अल्लाह साईं खां त अल्लाह साईं असांखे तौफ़ीक अता फरमाए त असां अल्लाह साईं जे वेझो थियूं ऐं असां उन घराणे जी पैरवी कयूं। ऐं जीअं अॼु 21 जी राति आहे ऐं 21 जी राति शहादत जी राति आहे, मौला अली जी शहादत जी राति आहे,
जेतरो थी सके जेतरो थी सके असा रब पाक के बदायूँ जेतरो थी सके असा कुरान पाक की तिलावत क्यों कोशिश क्यों तो जेके भी दुनिया में असा गद असा रकीब असा करीब या जेके भी असा गद नाहन उनन जे मथा सलाम आयतू मोकलें उनन दे दुरूद सलाम असा पांजे नबी पाक मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन अहल आया दे मोकलें तो वठंदासी अवां सभी का इजाजत इंशाल्लाह वरी अवां सा मुलाकात थी तेस तई मुखे इकरा के दींदा इजाजत अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाला आले मोहम्मद पांजो ख्याल रखो अल्लाह हाफिज़।